हेलो एवरीवन, वेलकम टू आरसीएसपी चैनल। आज हम इस वीडियो में बताएंगे वेपोराइज़र को कैसे यूज करना है। बहुत सारे कस्टमर का इशू होता है, स्टीमर काम नहीं करता है, उनकी बहुत सारी समस्याएं हैं, स्पार्किंग होती है। तो आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि प्रोडक्ट को कैसे यूज करना है इस स्टीमर को। तो सबसे पहले हम इस मेन यूनिट में से ओपन करेंगे। उसके बाद कस्टमर ज़्यादातर फ़िल्टर पानी यूज करते हैं और बोलते हैं स्टीम नहीं काम कर रहा। देखिए, हम भी बिसलेरी का पानी लिए हैं, उसके बाद देखते हैं काम करता है या नहीं। चलिए, ये हमें तो पता है कि स्टीम फ़िल्टर पानी में नहीं आती स्टीम, फिर भी एक बार हम आप सभी को चेक करके दिखाएंगे। देखिए, हमने ऑन किया है, अब स्टीम नहीं काम कर रहा है। अभी तुरंत स्टैंड काम करता है ये, लेकिन काम नहीं कर रहा है, बहुत हल्का सा मात्रा आ रहा है। तो इसमें हम अब नमक की मात्रा ऐड करेंगे। जैसा कि हमने आपको यूज़र मैनुअल में बताया है कि थोड़ा सा इसमें चुटकी मात्र नमक डालना होता है, उसके बाद ये स्टीम करना शुरू कर देगा। जैसे हमने चुटकी मात्र नमक लिया है, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है वरना स्पार्किंग आएगी। अभी आगे वीडियो में हम आपको बताएंगे स्पार्किंग क्यों आती है। इसको हम अच्छे से टाइट करेंगे, उसके बाद प्लग इन करेंगे और ऑन करेंगे। अब देखते हैं स्टीम कैसे आ रही है। इस टाइम की स्टीम आना शुरू हो गई है, आप वीडियो में देख सकते हैं। जैसा कि थोड़ा सा हम रिपीट करेंगे, अच्छे से मिल जाए नमक की मात्रा पानी में। अब देखिए, स्टीम मिक्स हो गया है और अच्छे से स्टीम भी आ रही है। अभी हम फेसियल लगा के देखते हैं कि किस मात्रा में स्टीम आ रहा है। ठीक है, अच्छे से भर के स्टीम आ रहा है। इसका मतलब है अभी जैसा देख रहे हैं कि स्पार्किंग आ रही है, तो हमने नमक की मात्रा बढ़ा दिया है। देखिए, हम आपको ऐसा वीडियो में आपको नमक दिख गया, प्लग आउट करेंगे, उसके बाद दोबारा से ओपन करेंगे और कोशिश या तो हम ऊपर से भी हम पानी को बढ़ा सकते हैं। जैसे हमने नमक की मात्रा ज़्यादा है, हम ऊपर से ही थोड़ा सा इसमें पानी को बढ़ा देंगे। थोड़ा सा इसको पानी अंदर चला जाए, उसके बाद अब हम चेक करते हैं, पानी बढ़ाया है। पानी बढ़ाने के बाद अब हम देखते हैं स्टीम की तरफ। अच्छे से स्टीम आ रही है, अभी स्पार्किंग आ रही है। तो हम इसको क्या करेंगे, पानी चेंज कर देंगे, क्योंकि हमने गलती से नमक ज़्यादा डाल दिया है इसके अंदर। तो हम इसको फेंक देंगे और दूसरा पानी देंगे। और चलिए, अब हम आपको दोबारा से पानी लिए हैं और अब देखते हैं कि ये काम करता है या नहीं। अभी हमने गवर्नमेंट सप्लाई का पानी लिया है और देखते हैं इससे काम कर रहा है या नहीं। ये इसका मतलब है ये पानी में नमक की मात्रा है, हमें नमक नहीं डालने की जरूरत है, ये स्टीम काम कर रहा है, पहले से स्टीम दे रहा है, तो हमें ज़रूरत नहीं है। हम इसको ऐसे ही लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद इसके हम नोज़ल लगाएंगे। नोज़ल में बच्चों को स्टीम देना है तो कम से कम 1 फीट की दूरी पर बना के ही हम बच्चों को स्टीम दे सकते हैं, ताकि उनको कोई किसी तरह का नुकसान ना हो। तो वीडियो में इतना ही, और आपको समझ है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और अपने जानकार भाइयों को आगे फॉरवर्ड करें ताकि उनकी समस्या का समाधान हो सके। थैंक यू।